नीतीश जी आपके लिए प्यारा सा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। इस शायरी को सिर्फ आपके लिए अपने प्यारे हाथों से लिखी हूँ नीतीश जी। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। नीतीश जी चुपके से आकार मेरे दिल में उतर जाते हो, कि नीतीश जी चुपके से आकार मेरे दिल में उतर जाते हो, खुशबू बनकर मेरी सांसों में समा जाते हो। कुछ यूं चला है तेरे इश्क का जादू, कुछ यूं चला है तेरे इश्क का जादू, कि सोते जागते भी तुम ही तुम नजर आते हो।